हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं मुल्तानी कुका सिरप के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं मुल्तानी कुका सिरप के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो ये सिरप है ये खांसी के लिए है। अगर आपको बहुत लंबे दिनों से खांसी है, गले में खराश, बलगम संबंधी परेशानियां हैं तो आप इसे यूज कर सकते हैं। और लगभग यह हर मेडिकल स्टोर में उपलब्ध है। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो 82 रुपीज़ का प्राइस है और जड़ी बूटियों से बनाई गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।